क्या आपको पता है कि 2000 साल से भी पहले हमारे शास्त्रों में उड़ने वाली मशीनों का जिक्र किया गया था? ये कोई साधारण बात नहीं, बल्कि आज भी इस पर बहस चल रही है। वेदों में देवताओं के उड़ने वाले रथ का उल्लेख मिलता है, लेकिन असली ट्विस्ट तो अब आता है। संस्कृत का एक ग्रंथ वायुरिका शास्त्र सिर्फ कहानियां नहीं सुनाता, बल्कि इसमें धातुओं के मिश्रण, ईंधन स्रोत, इंजन प्रणाली और यहाँ तक कि स्टेल्थ टेक्नोलॉजी तक का जिक्र मिलता है। क्या ये खोया हुआ प्राचीन विज्ञान था या फिर सिर्फ एक कल्पना? कुछ विद्वानों का मानना है कि वायुरिका शास्त्र असल में 20वीं सदी का एक धोखा है जिसमें वैज्ञानिक तर्क नहीं है, लेकिन कुछ लोगों का दावा है कि हमारे पूर्वजों के पास उन्नत टेक्नोलॉजी थी जो समय के साथ खो गई। तो आपका क्या मानना है? खोया हुआ विज्ञान या महज एक मिथक? अपनी राय नीचे कमेंट में बताइए।